ॐ श्री गणेशाय नमः। श्रीरामाय रामभद्राय रामचन्द्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीताया पतये नमः। सीताया पतये नमः। सीताया पतये नमः। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, जहाँ देव रमे राम रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से जागृत नव चेतन सुर अनुरागी। त्रिविष्ठप प्रांगण उच्च पठार बसा था, पृथ्वी पर ही स्वर्ग और वैकुंठ धाम अपवर्ग। इसी धरती का था उत्सर्ग। इंद्र की नगरी अमरावती, विष्णु का धवल धाम अपवर्ग। प्रागैतिहासिक उषा काल छुए नभशिख उन्नति उत्सर्ग। इसी भूमा के उच्च प्रदेश बसा जो विधिवत सुंदर नगर। वही विधि धाम या कहिए लोक रचा, रहने बसने की डगर। शेष भूमंडल में सर्वत्र सभ्यता संस्कृति थी पशु तुल्य, किंतु देवों के दिव्य त्रिलोक कला संस्कृति थी बाहुल्य। बसंती वन उपवन छटा, प्रकृति कृत त्रिदिव श्रृंगार। विविध शिल्पों की तिस पर कला किया सुषमा का सुभग निखार। युवा पृथ्वी की उठन उमंग खोलती थी नव पर नव द्वार। और तिस पर विधि का उद्योग किया सुंदरता का श्रृंगार। युक्ति कौन भी थी विधि के भाल, बना कर रहे कहीं घर द्वार। आज हैं यहाँ कल गए वहाँ, युगों से भटक रहे परिवार। उन्हीं देवों में से कुछ पितर बसे थे भूतकाल भूटान। घूमे कितने शरद बसंत त्रिदिव तिब्बत बस हुए महान। हुए ब्रह्मा देवों के पूज्य, नगर बस्ती का कर निर्माण। व्यवस्थित विधि विद्या वरदान दिए होंगे उनको भगवान। ग्राम से नगर, नगर फिर भव्य विकसित हुए जनपद बहुठोर। सभ्य जीवन के उच्च विचार सुरों में लेने लगे हिलोर। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, जहाँ देव रमे राम रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से जागृत नव चेतन सुर अनुरागी। प्रथम जन्मे और जागे देव
जगाए फिर जग को झकझोर। त्रिदिव की उषा किरण विश्व को दी मंगल भोर। सुखद था कितना उठे न प्रभात, सीखने की थी अविरल ललक। कर्म ही था उत्तम पुरुषार्थ मिथक की थी, अब खुली न पलक। अधिक छीना झपटी वृत्ति, ईर्ष्या अंकर दाह मरोर। जागरण के उस उषा काल नहीं प्रगटे थे धरती फोर। सघन था सबके उर सौहार्द तपकता, अविरल मोद प्रमोद। विभव से सुख शांति थी अधिक, धन्य थी पृथ्वी माँ की गोद। ध्वनित थी देवों में ध्वनि एक, सभी नील नाचे गाए गीत। कहीं सुख के क्षण जाए न छटक भटक, संकर पथ विगत विनीत। एक तो यूं ही नश्वर देह, मृत्यु लेती पल भर में लपक। फिर क्यों करे बैर विरोध, क्षुद्र स्वार्थ की निद्रा झपक। उचित तो है करनी वह खोज, मृत्यु से हो सब बंधु अमित। मिले सबको निर्जर अमरत्व, सुखी हो गए मंगल गीत। खोजवादी देवों की बुद्धि बहुत खोजा निर्जर अमरत्व। भूत भागा पर चोटी मिली, स्वस्थ तन मन अद्भुत वीरत्व। विविध औषधि संयम संयोग, यद्यपि हो सके न अमर। तदपि निष्फल नहीं गया प्रयास, दीर्घ आयु की पाए डगर। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी। श्री रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेधसे, रघुनाथाय नाथाय सीताया पते नमः। सीताया पते नमः। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, जहाँ देव रमे राम रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से, जागृत नव चेतन सुर अनुरागी। सुरों में था अतिशय सहयोग, तभी चूमे थे उन्नति गगन। रत्न गर्भा से रत्न बटोर, प्रफुल्लित थे अंतर मन मगन। शूल सी हृदय सालती भूल, सुधारों का उद्यम उन्मुक्त। प्रकृति से प्रकृति दत्त संघर्ष, देव कर्मठता रही न सुप्त। लचीले थे विधि और निषेध, प्रगट दिखते थे छल के छिद्र। तथ्यमय था जीवन आदर्श, नहीं थे कोरे मिथक कविंद्र। देव कन्या जो अति कमनीय,
अप्सरा की श्रेष्ठ उपाधि समर्पित करती थी स्वच्छंद योग्य प्रार्थी को प्रणय समाधि। मेनका रंभा और उर्वशी कुशल थी नृत्य गान विज्ञान वाद्य गायन के विविध विधान। देव प्रतिभा थी नहीं अनजान। गान विद्या के मर्मी देव गान से कहलाए गंधर्व। उन्हीं देवों का है त्योहार मधुर मादक मनोत्सव पर्व। विलासी थे यद्यपि सुरवृंद काम क्रीड़ा में थी अति प्रीति। किंतु संयम की टेक विवेक बहुत कम देखी गई अनीति। ब्रह्मचारी वैकुंठाधीश विष्णु आजीवन रहे कुवार। लक्ष्मीपति की श्रेष्ठ उपाधि उन्हीं श्री हरि को मिली उदार। अर्थ का जग में महत्व अर्थ अर्जन की साधन शक्ति। शक्ति का शक्तिवान स्रोत वीर्य संचय में दृढ़ अनुरक्ति। ज्ञात था हरि को सहित निदान पूर्वजों का बद्दू इतिहास। अत अपने युग के परिप्रेक्ष्य चाहते थे अद्वितीय विकास। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी जहाँ देव रमे राम रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से जागृत नव चेतन सुर अनुरागी। अधिकतम अर्जित कर ऐश्वर्य हुए श्री हरि ईश्वर भगवान। मिली उनसे ही जग को सीख कर्म कौशल महत महान। मग्न थे हरि अपने ऐश्वर्य पूर्ण परितृप्त हृदय की चाह। क्षीर सागर सी शांति प्रशांति शौर्य साहस भी अकथ अथाह। क्षीर सागर सुख शक्ति अहीश पीठ ही हो जिसकी पर्यंक। रमी हो जिसके पैरों रमा पुरुष वह सोवे क्यों न निशंक। विष्णु का परम पूर्ण पुरुषत्व तृप्ति का देता रहा हिलोर। किंतु जो आधे आधे पुरुष विकल नचते नारी दृग कोर। आदि के पुरुषों में अधिकांश पुरुष बल की थी तीखी अकड़। नारियों में भी था नारीत्व लाजवंती कोमलता जकड़। हुआ क्षिति से जीवन उद्भूत घने तब थे भूजैविक तत्व। आदि के नर कहलाए देव निरूपित कर भूदेन महत्व। स्वर्ग अपवर्ग और विधि धाम कालगत देवों की ही भेंट। बसे शंकर भी गिरि कैलाश योग की अनगिन कला।
अपवर्ग और विधि धाम गए थे भय से थर थर कांप। देख शंकर का रौद्र प्रभाव, रौद्र भुवासी कटक अमाप। किए सुरगण शंकर से संधि, विष्णु ब्रह्माएव दे सम्मान। संत ओघड़ योगी अवधूत, शंभु देव में हुए महान। शंभु की तपस्थली कैलाश, इसे पृथ्वी का हास्य हुलास। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, जहाँ देव रमे राम रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से, जागृत नव चेतन सुर अनुरागी। शंभु की तपस्थली कैलाश, इसी पृथ्वी का हास्य हुलास। योग की अनुपम विद्या जहाँ, शिव का छुआ आकाश। शुभ्र पावन कैलाश सुपार्श्व, पुरी अलका का कर निर्माण। पायल के छम छम के बीच, यक्षपति खोए सांझ विहान। राक्षसों का था अभ्युत्थान, और देवों का विघटन काल। भाग कर लंका से कैलाश बसे थे, अपमानित धनपाल। प्रजातंत्री था देव विधान, चुने जाते हरिहर विधि इंद्र। विष्णु पद पर पदस्थ सुर श्रेष्ठ, स्वर्ग का था पदेन उप इंद्र। आदि के ब्रह्मा विष्णु महेश, गढ़े अपना गढ़ गौरववान। किंतु उन देवों के पश्चात, प्रजातंत्री बन गया विधान। सहायक पद यम वरुण कुबेर, वृद्ध विधि का पाते वरदान। टिका था पर जिसके बल स्वर्ग, देव वे लक्ष्मीपति भगवान। स्वर्ग का शाब्दिक अर्थ स्वर्ग, किंतु अपवर्ग वर्ग से पार। मिले थे तब नगरी सम्मान, नाम बल वैभव के आधार। स्वर्ग का था बल विभव ससीम, किंतु अपवर्ग वर्ग से पार। रहा फिर भी शासन का केंद्र, स्वर्ग पृथ्वी गृह का श्रृंगार। भूमि पृथ्वी और धरती नाम देव युग था, समतल भूभाग। किंतु गिरिनग पर्वत का अर्थ रहा, ऊंचा भूभाग विशाल। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, जहाँ देव रमे राम
रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से जागृत नव चेतन सुर अनुरागी। आज पृथ्वी गृह के परिपेक्ष्य सजा भूखा संबोधन ठाट, किंतु उस युग पृथ्वी और स्वर्ग भूमि का ही था हिस्सा बांट पड़ा। समतल भूधरती नाम शैल धारण करने के अर्थ, धरे पर्वत भूभुधर हुए। द्वैत की कल्पित गाथा व्यर्थ, देवताओं का चर्चित स्वर्ग बसा था भू के ऊंचे ठौर। उच्च भू ही कहलाती स्वर्ग विभाजक सूचक तथ्य न और। अलंकारिक श्रुतियों के छंद काव्य की ध्वनि लय सा आकाश, और फिर जग भर का साहित्य किया दुगुणित तिगुणित वाह व्यास। काव्य का कर सीधा शब्दार्थ बहुत गहरा हो गया अनर्थ। तथ्य के खोजी पाठक वृंद गगन को झांक रहे हैं व्यर्थ। हमारी पृथ्वी सा ही पिंड पृथक नभ कहीं नहीं था स्वर्ग। रहा जो वह भू पर ही रहा हमारे पुरखों का उत्सर्ग। विश्व का है कुछ भाग प्रत्यक्ष, बहुत कुछ आँखों के है पार। स्वर्ग तो अपने घर की वस्तु, उसे क्यों पटके पर द्वार। हाथ का है यह ऐसा सत्य, चाहता शास्त्र प्रमाण न शोध। मिला दी घर की धान प्यार, हमारी अविद्या बुद्धि अबोध। रचा जिसने उत्तम इतिहास, आज भी जग करता गुणगान। हमारे पुरखों का वह स्वर्ग इसी पृथ्वी पर था छविनान। यही पर उद्भव, यही विकास, यही रोटी बेटी संबंध। यही पर देवासुर संग्राम हुए, है प्रज्ञान न अंध। पुलुमादानः पुत्री शची, इसी पृथ्वी की थी संतान। और ब्याही वह जिसको गई, वही थे सुरपति इंद्र महान। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, जहाँ देव रमे राम रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से जागृत नव चेतन सुर अनुरागी। यक्ष किन्नर मानव गंधर्व देव खेमे के सुख दुख मीत,
इसी धरा के राक्षस दैत्य सुरद्रोही थे बड़े अविनीत। मनुज कर सकता स्वयं विचार, सुरों के पुर स्थित थे कहाँ। जुड़े रोटी बेटी से जहाँ, यह टिकती नहीं कल्पना वहाँ। क्षुद्र प्राणी जग के सापेक्ष, देव या नर कल का मेहमान। घूम फिर खोया लाखों वर्ष, न्यून साधन पर भी प्रज्ञावान। वही फिर साधन किया एकत्र, हुआ घर बस्ती धन संपन्न। और फिर उसी ने छुआ आकाश, स्वर्ग का सुर था नहीं विपन्न। हुई थी कब जीवों की सृष्टि, ठीक दिन तिथि तो है अज्ञात। किंतु खोजी ऋषि प्रज्ञावान, कह गए सत के समीप की बात। सृष्टि के पहले रहा अदृश्य, आज जो दृश्यवान संसार। पूर्ण की अपनी थी वह लय, कहे क्यों माया क्यों खिलवाड़। पूर्णतम के परिपूर्ण शरीर समाया था सुंदर संसार। उसी की इच्छा से प्रत्यक्ष कहे हम कैसे विकृति विकार। नहीं था जग पर था अस्तित्व, सूक्ष्म विभु की काया में लिपट। सर्व की थी उसी पर टेक, कहे कैसे हम छल या कपट। भाव का होता नहीं अभाव, सूक्ष्म हो अथवा हो स्थूल। पूर्णतम की परिभाषा यही, समाया जिसमें सकल कुल। सूक्ष्म के अव्यय शरीर, हुआ अपनी लय प्रगट विराट। बिना खोए पाए कण एक सजा, जग का बहुरंगी हाट। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, जहाँ देव रमे राम रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से, जागृत नव चेतन सुर अनुरागी। उसी अव्यय के हास्य विलास, हुए निर्मित ब्रह्मांड अनेक। गूंजने लगे दृश्यमय गीत, सरस नीरस कविता की टेक। परम की कविता की लय छंद, सरकता है सर सर संसार। सतचित का आनंद विलास, नहीं हो सकता कभी असार। सभी कुछ प्रभु का कलरव गान, दृश्य एवं अदृश्य संसार। सरकते जग को कहे न झूठ, मोदमय रस रंगी उद्गार। ब्रह्म है सत्य जगत भी सत्य, सत्य से निकला विश्व न झूठ। दृश्य जग अपने पूर्ण स्वरूप, ब्रह्म ही है अद्वितीय अनूठ। पूर्ण की लटक मटक का ज्ञान, प्राप्त करता जब प्रज्ञावान। द्वैत का तक्षण खो अज्ञान, जगत को झुक कहता भगवान। अकथ की कविता अकथ अथाह, हम एक कण एक क्षण का ज्ञान। अखिल सृष्टि का छोड़ प्रसंग, करे पृथ्वी का लघुतम गान। एक कण का भी समुचित
भी अति दूर, किंतु फिर भी मानव की सूझ उड़ी कविता के पर भरपूर। सृष्टि की श्रेष्ठ ज्ञात उपलब्धि कर रहा जिसमें जीव की लोल, जहाँ जड़ में चेतन का राज्य कौन कर सकता उसका मोल। कल्पना से विस्तृत संसार, उसी जग के हम क्षुद्र सदस्य, गर्व से जाती छाती फूल, न्यून पर प्रज्ञा सूझ अवश्य। सृष्टि के सम्मुख यद्यपि तुच्छ, किंतु मर्यादित ज्ञान विराट, भरा के जीवों में हम श्रेष्ठ, गगन स्पर्शी उच्च ललाट। अगिन वर्षों का क्रमिक विकास संजोया है जिस मस्तिष्क कोश, वही है मानव का सौंदर्य। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, जहाँ देव रमे राम रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से, जागृत नव चेतन सुर अनुरागी। अगणित वर्षों का क्रमिक विकास संजोया है जिस मस्तिष्क कोश, वही है मनुज का दिव्य सौंदर्य। प्राणी जगत से श्रेष्ठ अदोष, आदि का नर जो पाया सीख, किया अपनी संतति को दान। इसी क्रम से संचित है आज मनुज स्मृति का अनुपम ज्ञान। किया अनगिनत भूल सुधार, उन्हीं से पाया प्रतिदिन सीख। शुद्ध धी का तेजस्वी पूत, गगन से मांगी कभी ना भीख। डरे फिर क्यों साधे मौन, हृदय में धाके हम राजकुमार। सृष्टिकर्ता जब हंस हंस दिया हमें इस भूतल का अधिकार। स्वयं पथिक स्वयं प्रदीप, बुद्धि बल से जीवित है आज। अन्यथा वन पशु देते रौंद, शारीरिक क्षमता जब है ब्याज। न जाने कितने बेकार जीव का जीवन हुआ व्यलीन, आज जिनका अवशेष न चिन्ह। बुद्धि क्योंकि थी नहीं प्रवीण, आज जो जन धन से संपन्न, यही भू पहले थी अंगार। आदि में रही न ऐसी ठोस, धूली गैसों की थी भरमार। धूली कण नभ में हुए एकत्र, उन्हीं से निर्मित पृथ्वी गोल। सबल सविता का कर परिभ्रमण, पूछती थी मानो निज मोल। आग का गोला या जीवंड, धधकती ज्वाला अति गति मंड। स्वतः ही होती गई प्रशांत, निहित अंतर परिवर्तन छंद।
सृजन अथवा परिवर्तन सूत्र किया जब क्रमशः ज्वाला शांत हुई पृथ्वी छोटी और ठोस करोड़ों वर्षों के उपरांत पिंड के भारी तम परमाणु केंद्र में क्रमशः हुए एकत्र भार में दो यम जो परमाणु परिधि को घेर लिए सर्वत्र शेष रहे जो हल्के परमाणु वायु का पहने शुभ परिधान और मिलजुल कुछ बने नवीन हुए विघटित कुछ खो पहचान केंद्र का था अत्यंत घनत्व न्यून घनत्व तत्वलीन पर वायु बाष्प में परिणित हो जल तत्व गरजता खिर बना जलवायु प्रभाकर पर न्योछावर धरा घूमती थी कब से चुपचाप किंतु यह क्या नवीन उत्पात जपा किसने यह अटपट जाप गजब अरिराते चला समीर गई पृथ्वी की काया डोल घुमड़ कर घन गरजे अति घोर दामिनी भी नाची लटे खोल महाघन लेखन पवन झकोर बरसने लगे मूसलाधार चोरनी सी कुछ रही टटोल धरा अपने शिर विपत्ति निहार प्रेषित थी पर थी नहीं अधी संजोए थी उर अंतर आग उसी तपन से मेघों का नीर लगी लौटाने गाकर फाग घरों में बढ़ता गया अमर्ष तुल गए लेने को प्रतिशोध प्रचुरतम धसा धरा पूर्णीर भभक फूटा ज्वालामुख क्रोध दशो दिशा अंधी पवन चकोर जलद तूतेले भारे भार चंचला किया ठहा बिठहा हजारों वर्षों की थी रार अनल जल धरणी कवर आकाश सभी को था अपना पनिष्ठ किंतु जीवों की रचना हेतु योग सबका सम्यक निर्दिष्ट सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी जहाँ देव रमे राम रति रागी पावन सुर संस्कृति उद्भव से जागृत नव चेतन सुर अनुरागिया इसी मेरे तेरे के बीच हुई वीणा सी मधुर झंकार अरि धरणी घूंघट पट खोल सृजित होने दे शुभ संसार क्षुद्र गुरु ग्रह तारों की भीड़ व्योम मंडल में अकथ अनंत किंतु तून में हो जा धन्य जीव जग का कर सृजन बसंत तेरे ही यश का जागा भाग उसे भोली बिन अर्थ न फेर वर्ष अरबों तक थी संतप्त आज शीतल हो चित न देर
से चेतन शक्ति व्यक्त होने को खड़ी अधीर। पंच तत्वों का कठिन संयोग प्राप्त वह अवसर आज गंभीर। चेतना ही करवटे ले रही, उसी की है यह हलचल पीर। मानिनी कर जी खोल प्रमोद, गोद में ले जीवों की भीर। प्रभंजन पावक गगन समीर, ईश के रुख सबके सहयोग। जीव जग का शुभ आविर्भाव सहज सम्मुख है कर उपयोग। सर्वनियममय अखिल ब्रह्मांड, जीव जग सृष्टि भागीदार। जुड़ा इसमें वह उससे अन्य, विश्व का गुंथन बृहद उदार। किसी कण में हो यहाँ प्रहार, सजाती रोता वहाँ पुकार। अखिल सृष्टि है एक शरीर, पृथक सत्ता का तुच्छ विचार। यष्टि यद्यपि समष्टि की अंश, पूर्ण पर नहीं अंश की भीड़। अंश के अंशी का परिज्ञान, विषय सा करना टेढ़ी खीर। जीव गर्भा समष्टि की अंश, चीख चिल्लाहट अधिक ना ठीक। शांत रहे होने दे अभिषेक, सृजन का गर्जन नहीं अलीक। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, जहाँ देव रमे राम रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से जागृत नव चेतन। सुर अनुरागी, कल्पना की सीमा से पार, कठिन जिसका करना अनुमान। उसी की थिरकन मुस्कान, वृथा तेरी ऐंठन अभिमान। डाल पर खिल इठलाता पुष्प, गरजते घन वन उपवन सींच। किंतु सबका अंतर आधार, सींच का सींच, मीच का मीच। सिकुड़ कर धरती हुई सलज, छोड़ कर ज्वाला मुख निश्वास। समर्पण का था दृश्य नवीन, नीर निधि का अद्यांत विलास। जीव गर्भा शुभ सृजन विलोक, सिंधु संग गई लोट पलोट। मिटा मेरे तेरे का भेद, छिपी जल निधि प्रियतम की ओट। हजारों वर्षों की शुभ रात्रि शयन रद्द थी, प्रियतम के अंक। और जब स्वर्णिम हुआ प्रभात, शयन का फल था नहीं निरंक। दही मथने से
जो नवनीत प्रगट होता, हलचल की झटक महाजल प्लावन की झकझोर हुए निर्मित भू जैविक घटक। चेतना जो साधे मौन थी, समय की जोह रही थी बाट, वही सर्जन गर्जन के छंद हुई मुखरित पुद्गल के था। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, जहाँ देव रमे राम रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से, जागृत नव चेतन सुर अनुरागी आए। एक सत की बहु में अभिव्यक्ति, प्रकृति का था रंजक मधुभाव। धरा में निर्मित जैविक घटक, कोख से फूटे विविध बनाव। कई श्रेणी वेणी कर पार, चौकड़ी भरने लगे कुरंग। जीव जग उमड़ा गहन उमंग, विहंग में कलरव गुन गुन भ्रंग। वनस्पति जग की लह लह लहक, खिले पुष्पों की सुरभि सुगंध। तृणों की अपनी लय मुस्कान, नहीं अंटती शब्दों के बंध। किसी ने देखा होता निज नेत्र, भूमि को जीव वनस्पति शून्य बता सकती उनकी ही आंखें। आज इस छवि का कितना मूल्य, धधकती ज्वाला गैसी पिंड। हरितिमा हंसी उठन में लीन, पूर्ण निर्जन की धूं धूं धूम। सप्त स्वर परिणित बजती बीन, ठगा सा था नर अधिक सचेत। प्रकृति की मोहक छटा विलोक, चित्त में था चिंतन का सूत्र। न जाने किसका यह श्लोक, कहाँ से आती जीवन धार। धरा का करती शुभ अभिषेक, अन्य ग्रह तारों में यह छंद। या भू पर ही कविता की टेक। अहो यह कितना रसमय काव्य, महाकवि होगा पूर्ण अनन्य। देख जग का छंदित दृश्य, क्षुद्र आंखें पर कितनी धन्य। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, जहाँ देव रमे राम रति रागी। पावन सुर संस्कृति उद्भव से, जागृत नव चेतन सुर अनुरागी। विविध लय टेक लिए संसार, महाकवि की कविता का पाठ। एक
एक कण का ही गूढ़ रहस्य हमारे लिए अथाह विराट परम कवि का परिपूर्ण स्वगीत अभी तक समझा गया न मीत। हुए अनगिन कवि को विद वृंद सिद्ध योगेश्वर इंद्रिय जीत, किंतु फिर भी कवि रहे न मौन, बैठ अपने परिसीमित नीर। अथक के ही वर्णन गुणगान जुड़ी गद्यों पद्यों की भीड़। भूमि से जीवों की उत्पत्ति और फिर हुई मैथुनी सृष्टि, हुआ सीढ़ीगत क्रमिक विकास, रहा जो सृजन सूत्र को इष्ट। जीव जग पादप जगत अनेक, भिन्नता हुई शारीरिक दृष्टि, किंतु सबका अंतर संगीत संजोए था उर एक अभिष्टि। जीव जग क्या क्या पादप भीड़, स्वर्ण पत्थर का अलग न ठाट, कला प्रकटन का केवल भेद। सत्य यह की है एक विराट, जीव जग उद्भव और विकास, पीठ में बांधे अरबों वर्ष। और नर जो कल का मेहमान, करोड़ों वर्ष किया संघर्ष। पार कर अनगिन पतन उठान, गढ़ा नर अपना लघु इतिहास। एक दिवस की भूफोड़ उपज नहीं, सभ्यता संस्कृति ज्ञान प्रकाश। धरा का गरिमा में ये इतिहास, गढ़ा तिब्बत का उच्च पठार। जहाँ पहले जागे थे प्राण, जहाँ पनपे थे उच्च विचार। रुका था जब जल प्लावन वेग, सिंधु में कच्छप तीठ समान। दिखा था पहले तिब्बत दिव्य, धरा के गौरव का दिनमान। घटा जो जो जल का उन्माद, भूमि में तत्र यत्र सर्वत्र। परिस्थिति जो थी यहाँ एकत्र, वही घटना घट गई मन में। सुनिए त्रिदिव की पुण्य कहानी, श्री रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेधसे, रघुनाथाय नाथाय सीताया पतये नमः, सीताया पतये नमः।